अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम आपको कंप्यूटर की हार्ड ड्राइव को रिपेयर करने के चंद मेन पॉइंट्स बताएंगे कि अगर हमारे कंप्यूटर की हार्ड ड्राइव वर्किंग नहीं कर रही, शो नहीं हो रही, तो उसमें कौन से फॉल्ट्स आ सकते हैं। हम इसे USB केबल के साथ कनेक्ट करके अपने सिस्टम में कनेक्ट करेंगे। ये USB केबल है जो कि मार्केट से इजीली मिल जाती है। इसमें हम ID और SATA दोनों किस्म के हार्ड्स को कनेक्ट कर सकते हैं। हम इस हार्ड को कनेक्ट करके अपने सिस्टम के USB पोर्ट में लगाते हैं और आपको दिखाते हैं कि इस हार्ड की कंडीशन क्या है। हम यहाँ पे इसे अपने सिस्टम में कनेक्ट करते हैं और सिस्टम की पावर सप्लाई से हमने हार्ड के लिए अलहदा से वायर्स केबल्स निकाली हुई हैं जो कि हम इस हार्ड में कनेक्ट करेंगे। ये आप देख सकते हैं, हमने सिस्टम से अलहदा पावर सप्लाई हार्ड के लिए वायर्स निकाली हुई हैं जो कि हम इस हार्ड के साथ कनेक्ट कर देंगे। हमारी हार्ड ऑन हो चुकी है। अब हम अपने मॉनिटर LCD स्क्रीन पे देखते हैं कि हमारी हार्ड जो कि हमने अभी कनेक्ट की है हमारे सिस्टम में कनेक्ट हो चुकी है या नहीं। हम माई कंप्यूटर में मैनेज में जाएंगे। मैनेज ऑप्शन में हमने यहाँ पे डिस्क मैनेजमेंट पे क्लिक करना है। हमारे सिस्टम में ऑलरेडी 3 हार्ड ड्राइव्स लगी हुई हैं, 120 GB की विंडो की, 2 TB और 3 TB की हार्ड ड्राइव हमारे सिस्टम में ऑलरेडी इंस्टॉल हैं। और ये रही हमारी 250 GB की हार्ड जो कि अनलोकेट है, जिसे हमने USB पोर्ट में कनेक्ट किया है। अगर हम इस पर राइट क्लिक करें तो ये अनलोकेट है और माई कंप्यूटर में भी हमारे कंप्यूटर में शो नहीं हो रही। हम इसके राइट क्लिक करके इसकी प्रॉपर्टीज़ में जाएं तो यहाँ पे हमें कोई ऑप्शन नहीं मिल रहा सिवाय प्रॉपर्टीज़ और हेल्प के। न्यू वॉल्यूम का ऑप्शन हमें नहीं मिल रहा, ये अनलोकेट है। और हमें यहाँ पे फॉर्मेट करने का भी कोई ऑप्शन नहीं मिल रहा। अब हम इस हार्ड ड्राइव के मदरबोर्ड के स्क्रूज़ को खोलेंगे और देखेंगे कि हमारे हार्ड के मदरबोर्ड में प्रॉब्लम है या कि हमारी हार्ड का मीडिया क्रैप्ट हो चुका है। अक्सर औक़ात हमारी हार्ड ड्राइव नीचे गिरने की वजह से मीडिया क्रैप्ट हो जाता है और मीडिया क्रैप्ट होने से हमारी हार्ड ड्राइव नहीं वर्किंग करती। और बाज़ औक़ात हमारी हार्ड ड्राइव के मदरबोर्ड के नीचे जो पॉइंट्स होते हैं हमारे मीडिया के साथ जो जॉइंट होते हैं, उन पॉइंट्स में यहाँ पे कार्बन बन जाता है जो कि पॉइंट्स को मीडिया के साथ कनेक्ट नहीं होने देता। हमने यहाँ पे इसे हल्का सा रेगमार पेपर के साथ साफ़ किया है। आप यहाँ पे किसी भी नोकदार चीज़ से इन पॉइंट्स को साफ़ कर सकते हैं। अक्सर 50% हार्ड्स में यही प्रॉब्लम आती है कि इनके ये पॉइंट्स कार्बन की वजह से वर्किंग नहीं करते। कार्बन आने से हमारी हार्ड वर्किंग नहीं करती ये पॉइंट्स। और इसी तरह इसके ये मीडिया के 4 पॉइंट्स, हमने इनको भी अच्छे से साफ़ करना है, बिल्कुल स्मूथली रगड़ के किसी चीज़ से। हमने यहाँ पे रेगमार पेपर इस्तेमाल किया है इसको साफ़ करने में। पॉइंट्स को साफ़ करने के बाद हमने नीचे इन पॉइंट्स को भी अच्छे से बिल्कुल स्मूथली साफ़ करना है किसी चीज़ से रगड़ के, ताकि ये हमारे हार्ड के मदरबोर्ड के साथ कनेक्ट हो जाएं, ज्वाइंट हो जाएं। और यहाँ पे आपने इनको साफ़ करते वक्त बिल्कुल स्मूथली वर्किंग करनी है। हमने यहाँ पे वीडियो की थोड़ी सी स्पीड बढ़ाई हुई है। आपने यहाँ पे जल्दबाजी से काम नहीं करना क्योंकि ये पॉइंट्स डैमेज भी हो सकते हैं। साफ़ करने के बाद आपने यहाँ पे अच्छे से ब्रश के साथ इनको कार्बन को साफ़ कर लेना है और दोबारा से अपने मदरबोर्ड को एडजस्ट करना है अपनी हार्ड ड्राइव में। किसी भी डेड हार्ड डिस्क को चेक करने के लिए हमने सबसे पहले हार्ड डिस्क के कनेक्टर में पावर सप्लाई कनेक्ट करनी है। पावर सप्लाई का कनेक्टर हार्ड डिस्क में लगाना है। जैसे ही हम पावर सप्लाई का कनेक्टर हार्ड डिस्क में लगाएंगे तो हमारी हार्ड डिस्क हल्की सी थरथराहट के साथ मूव करेगी, ऑन होगी, जिससे कि हमें पता चल जाएगा कि हमारी हार्ड डिस्क में पावर सप्लाई आ रही है और पावर सप्लाई ऑफ नहीं है। अगर हमारी हार्ड थरथराहट पैदा ना करे तो इसका मतलब है कि हमारी हार्ड डिस्क में पावर सप्लाई नहीं आ रही। तो इसका मतलब है हमने पावर कनेक्टर के सामने जो बारीक कंपोनेंट्स लगे होते हैं, फ्यूज टाइप, 0 नंबर, SMD रेजिस्टेंस टाइप, उन कंपोनेंट्स को चेक करना है। और यहाँ पे कॉइल्स भी, SMD कॉइल्स भी होती हैं जो कि पावर सप्लाई के कनेक्टर के बिल्कुल बैक साइड पे लगी होती हैं। अगर हमारी हार्ड में थरथराहट ना आए तो हमने पहले इन कंपोनेंट्स को चेक करना है। अगर हमारी हार्ड ड्राइव थरथराहट के साथ ऑन हो चुकी है तो इसका मतलब है कि हमारी हार्ड ड्राइव में पावर ऑन है लेकिन वर्किंग नहीं कर रही, मीडिया उसका नहीं काम कर रहा। तो उसके लिए हमने हल्के से अपनी हार्ड ड्राइव को चेक करना है कि हमारी हार्ड ड्राइव में कहीं पे कोई
एक्स्ट्रा आवाज़ तो नहीं हो रही। अगर हमारी हार्ड ड्राइव में कोई एक्स्ट्रा टिक टिक टाइप आवाज़ आ रही है तो इसका मतलब है कि हमारी हार्ड ड्राइव का मीडिया करप्ट हो चुका है। अक्सर आपने यूट्यूब वीडियोस पे देखा होगा कि हार्ड के मीडिया को निकाल के उसी मॉडल की किसी और हार्ड ड्राइव में उन डिस्क को लगा के डाटा रिकवर करते हैं। ये फेक वीडियोस होती हैं। हार्ड का मीडिया बिल्कुल ओपन नहीं होता। हार्ड ड्राइव जब तैयार की जाती हैं तो ये डार्क रूम में तैयार की जाती हैं। जैसे ही हम हार्ड ड्राइव के मीडिया के स्क्रूज़ को खोलते हैं हमारी हार्ड ड्राइव वहीं पे डैमेज हो जाती है, डेड हो जाती है। हमने हार्ड ड्राइव के पॉइंट्स को, मदरबोर्ड के पॉइंट्स को अच्छे से साफ़ किया है और हम मदरबोर्ड को दोबारा से मीडिया के साथ कनेक्ट करके स्क्रूज़ को टाइट करके अपने सिस्टम में हार्ड ड्राइव को कनेक्ट करके देखते हैं कि हमारी हार्ड ड्राइव की अब इस वक्त क्या पोजीशन है, हमारी हार्ड ड्राइव ऑन है, वर्किंग कर रही है कि नहीं। हमने हार्ड ड्राइव को अपने सिस्टम के साथ, पीसी के साथ कनेक्ट कर दिया है, लेकिन हमारी हार्ड ड्राइव की कंडीशन वही है, अनलोकेट की। हमारी हार्ड ओपन नहीं हो रही और यहाँ पे हमें कोई ऑप्शन नहीं मिल रहा फॉर्मेट का, न्यू ड्राइव का, न्यू वॉल्यूम का कोई ऑप्शन नहीं मिल रहा। अलबत्ता हमें हमारी हार्ड ड्राइव से हल्की सी एक्स्ट्रा आवाज़ टिक टिक टाइप मिल रही है, जिसका मतलब है कि हमारी इस हार्ड ड्राइव का मीडिया अंदर से आवाज़ कर रहा है। गिरने की वजह से या फिर किसी और फॉल्ट की वजह से हमारी हार्ड ड्राइव का मीडिया आवाज़ कर रहा है, यानी कि हमारी इस हार्ड ड्राइव का मीडिया करप्ट हो चुका है। यहाँ पे हमें हल्के से इस हार्ड ड्राइव में आवाज़ महसूस हो रही है जो कि इसके मीडिया के अंदर से आ रही है। इसका मतलब है कि हमारी हार्ड ड्राइव ये डेड है, वर्किंग नहीं करेगी। दोस्तों, कंप्यूटर की हार्ड ड्राइव को रिपेयर करने के मेन 4-5 पॉइंट्स जो कि हमने आपके साथ शेयर किए हैं। अगर आपकी हार्ड ड्राइव वर्किंग नहीं कर रही तो आप इस तरीके से अपनी हार्ड के मीडिया को चेक कर सकते हैं, और अगर आपकी हार्ड का मीडिया ठीक है तो आप मदरबोर्ड के कंपोनेंट्स को चेक करके अपनी हार्ड ड्राइव को इस तरीके से कनेक्टर के पॉइंट्स को देख के अपनी हार्ड ड्राइव को रिपेयर कर सकते हैं। दोस्तों, मज़ीद LCDs, LEDs और कंप्यूटर्स के बारे में जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन बेल घंटी को ज़रूर दबाइए। अब तक के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।